माँ मैं आ गया माँ। हाँ मेरा बेटा हाँ, आ गया मेरा बेटा। आजा आजा बेटे। सुनो तो माँ। हाँ? मैं आ गया माँ। मैं आ गया। मुझे पता चल गया तू आ गया। आजा खाना खा ले बेटा। ठीक है आजा। माँ, तुझे एक बात पता है? क्या? मैं आ गया। मैं आ गया माँ। अच्छा सुनो, हाँ तुम्हें एक बात बतानी है। क्या? पहले आंखें बंद करो, अच्छा अब खोलो। हाँ माँ मैं आ गया माँ। मैं आ गया। आपको पता है आज क्या हुआ? क्या? आज मैं स्कूल गया माँ। अच्छा मैं टीचर से पढ़ाई की अरे क्या बात है। और फिर उन्होंने मुझे होमवर्क भी दिया। अरे मेरा बेटा फिर फिर मैं आ गया माँ।